मेरा नाम जगदीश राजपूत है। मैं सरखेज में रहता हूँ। मुझे स्पाइन की प्रॉब्लम है, तो मैं इधर आया। ट्रीटमेंट के बाद मुझे काफ़ी रिलीफ लग रहा है अभी। प्रॉब्लम, ये पूरी पीठ दर्द करती है सब। पूरी पेट। यहाँ साइड है, बिल्कुल साइड है, दोनों साइड है यहाँ हाँ। तक। और जैसे रात को सोता हूँ हाँ। तो ऐसा लगता है जैसे पीठ में हड्डियाँ हड्डियाँ चुभ रही है पूरी। और दर्द इतनी भयानक होती है, मूड नहीं लगता। ये अच्छा। सब प्रॉब्लम। कितने टाइम से है? ये मेरे को फर्स्ट टाइम में हुआ था 2022 में। हाँ। और 8वें महीने की 17 तारीख को। ओके। उसके बाद तो आप MRI देखे ही हो। MRI देख लिया मैंने, गद्दी फटी हुई है, L4 फटी हुई है, L5। दबी हुई है वो जो। बेटर, थोड़ा खुल गया, वो पेन में रिलीफ लग रहा है।